मीडिया में यहाँ पर, विशेष भाइयों और भाई तुषार धालीवाल का आप लोग कई सालों से इवेंट्स कवर करते आ रहे हैं, आज एक नया इंटरनेशनल इवेंट के लिए शुरू हो रहा है, तो हम तुषार धालीवाल को बुलाना चाहेंगे, वो इसके बारे में आपको बताएंगे। तुषार जी आइए। थैंक यू अंकल। यस तुषार जी, आज के इस आयोजन के बारे में बताइए क्या है। सो बेसिकली एवरी ईयर जिस तरीके से हम लोग अपने कंटेस्टेंट या अदर कंटेस्टेंट को इंटरनेशनल पैजेंट के लिए देखते हैं, तो इसी तरीके से आज हमारे बीच है अपूर्वा राय जो इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इंटरनेशनल पैजेंट पे, जिसका नाम है मिसेस यूनिवर्स। तो मैं अपूर्वा जी को ही बुला लेता हूँ। अपूर्वा जी, सो अपूर्वा राय और ये जा रहे हैं इंडिया को रिप्रेजेंट करने मिसेस यूनिवर्स में, जो पैजेंट होने जा रहे हैं साउथ कोरिया में इन दिसंबर। अपूर्वा जी, आजकल एक ट्रेंड निकल आप लोग आजकल एक ट्रेंड निकल पड़ा है कि जो शादीशुदा औरतें हैं वो पीजेंट पे जा रही हैं, आपको कैसे इंस्पिरेशन मिला, आपको कहाँ से इसकी प्रेरणा मिली? इवन बिफोर मैरिज आई हैड ड्रीम्स टू रिप्रेजेंट आवर कंट्री इन इंटरनेशनल लेवल। इवन आई ट्राइड देन इन 2016 एज अ पार्टिसिपेंट एंड फाइनलिस्ट फॉर मिस इंडिया 2016, एंड आई एम वेरी फॉर्चुनेट दैट इवन आफ्टर मैरिज आई एम गेटिंग चांस टू रिप्रेजेंट माई कंट्री इन इंटरनेशनल लेवल happening in South Korea. I'm really glad and I'm happy for that. And this opportunity I got from Tushar and Dream. I'm so happy. Thank you so much. अपूर्वा जी, आप अपने बारे में कुछ बताइए, आप क्या चीज़ करती हैं, क्या आपको पसंद है, क्या नापसंद है? Okay, I'm Apurva. I'm from Mysore, Karnataka. Married to Pawan Shetty and I have a 3-year-old kid who is a baby boy. And professionally I'm cosmetologist and a business woman. We have multiple businesses. I like to, you know, be a business woman also, but this is my passion. So I want to, you know, live my dream. That's why I'm participating in this. How did you got in touch with Archana Tomar and Tushar Dhaliwal? How did you got in touch with them? I saw all these websites. I always used to go to all these stories. Is there anything related to businesses? And I got in touch with Tushar and madam. They were really good. I got good support from them and today I'm coming. तो एक चीज़ मैं इसमें बोलना चाहता हूँ कि हमें क्वीन के साथ साथ एक बिजनेस वूमेन भी मिली है, और जो मदर बिल्कुल नहीं लगती हैं, और ये हमारे लिए भी एक बहुत खुशी की बात है कि 2016 फेमिना मिस इंडिया के अंदर ये टॉप 5 विनर में थे। आप ये बताइए कि आज के और अन्य आपके मुख्य मेहमान कौन हैं, उनसे मिलाइए। तो हमारे साथ हैं फर्स्ट पवन शेट्टी जी, तो ये अपूर्वा जी के हस्बैंड हैं। बेटा हाफ, बेटा हाफ, यस sir, now it's all up to you. I'm leaving the stage. Mr. Shetty, tell us about something about you. My name is Pawan Shetty. Basically, like Apurva has briefed, we are into business. I'm a businessman myself. We are into multiple businesses. And when I talk about Apurva, Apurva always had a dream to represent India internationally. So she was a finalist of Femina Miss India 2016. So, though she is doing excellent in her business, she is a very hardworking, she is a wonderful mother. But with that, there was something missing that she wanted to do. It was striking inside that, ye karna tha. And when we were sitting and talking, we came across Mrs. India Universe. And suddenly we discussed and said, see, there is something for married women also. Mm-hmm. It is not that a single girl or an unmarried woman only can do such things. And we talk about Mrs. India Universe, it's also to represent the country for something related to a social cause also. There are many things, many good things when you talk about Mrs. India Universe, and that is how I'm solid rock behind her column, and I'm very sure that she will do wonderful in the event that is coming up in South Korea. And very fortunate to get associated with Tushar. Please come, Tushar, because we met a few people, but to reach a goal you should select the right path.
talk is very important. I think we have met the right person. Thank you so much. Tushar has been coordinating with us and he's been very kind, he's very supportive to Apurva and he's been looking her, educating her as to what is going on. Thank you. Thank you. Now stop everyone, sir. So, सब लोग को बुलाइए पहले ग्रुप फोटो हो जाए. सबसे पहले मैं इस पर्टिकुलर टॉपिक पे जो आपने सब्जेक्ट सवाल किया है ना, ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि हमारे इंडिया की फीमेल्स जो आउट ऑफ इंडिया नेशन वाइड जाके आओ इंटरनेशनल लेवल पे जाके जो कर रहे हैं और नॉट ओनली मिस नाउडेज आई हियर कि मिसेस आर डूइंग मच बेटर देन मिस और इट्स अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म हमारे इंडिया के मिसेस आफ्टर मैरिज लुकिंग सो ब्यूटीफुल गॉर्जियस एंड दे आर रिप्रेजेंटिंग आवर कंट्री इंटरनेशनली एंड लॉट ऑफ पीपल आर विनिंग टाइटल्स फॉर अस तो ये सबसे बड़ी बात है. सेकेंडली व्हेन शी इज़ गोइंग आई एम एज अ प्राउड इंडियन इट इज़ अ सो प्राउड मोमेंट फॉर ईच एंड एवरी इंडियन दैट इट्स द बेस्ट थिंग दैट हमारी कंट्री की एक लड़की जा रही है और मिसेज को प्रेजेंट कर रही है एंड वी विश ऑल द बेस्ट टू हर दैट शी गेट्स द टाइटल बैक टू आवर कंट्री वॉच वॉट एवर बेस्ट वे शी कैन डू and I also appreciate the people like Tushar Dhaliwal and the others the team members who are doing best for this to bring such kind of talent and send them international so it's a proud moment for India and for all of us sir thank you Dr. Sagar aap kya kehna chahenge aaj ke is event ke bare mein aur Apurva Rai ji ke bare mein sabse pehle to main bahut mubarakbad dena chahunga and congratulations So if you actually trace her journey, she already mentioned that she was with Femina Miss India and she was a finalist. Finalist ho ke bhi jo inka sapna tha India ko represent karna, wo nahi hua. But unhone sapna dekhna bhi nahi chhoda aur sapne ke piche bhagna bhi nahi chhoda. Ye hum sab ke liye bhi ek example hai that don't stop chasing your dreams just because you get married or you get busy with something else or you have multiple businesses as she said. जो आपके अनफुलफिल्ड ड्रीम्स हैं उनको पूरा करने का कोई एज नहीं रहता एंड शी इज़ अ परफेक्ट एग्जाम्पल वही फाइनल में वो पहुँच चुकी थी बट जीती नहीं थी बट अब उनका जो सपना है इंडिया को रिप्रेजेंट करने का दैट इज एक्चुअली हैपनिंग सो कुडोस टू हर कंग्रेचुलेशंस टू हर कंग्रेचुलेशंस टू द फैमिली फॉर बीइंग सो सपोर्टिव मेकिंग श्योर दे आर पुशिंग हर हेल्पिंग हर टू मेक हर अचीव हर ड्रीम्स एंड आई एम श्योर शी विल मेक इंडिया थैंक यू Yes, first of all, congratulations. She's a true inspiration. और मैं यही मानता हूँ सीरियसली अपने ड्रीम को फॉलो करते रहो चाहे एज आपकी छोटी है चाहे बड़ी है चाहे शादी हो चुकी है नहीं हुई है तो मैं हमेशा से सबका सपोर्ट करता हूँ बल्कि मैं तुषार और अर्चना के पहले भी इवेंट्स का आया हूँ तो हमेशा से कराते रहे और मैं आता भी रहूँगा क्योंकि इन लोगों को एक मोटिवेशन भी मिलता है और यूथ को भी मिलता है और लोगों को भी मिलता है और जो मिल सो है सीरियसली मतलब आगे ऐसे नाम रोशन करें इंडिया करना तो ये करूँगा कोई प्लान जो है उनके साथ काम करने का म्यूजिक वीडियो में क्योंकि आप बहुत सारे हमेशा से अपने टैलेंट और अच्छे फेसेस की तलाश होती है सबको तो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ जरूर जी बाबा क्या कर रहे हो नीतू वाधवा आ गई है मैं उन्हें उन्हें बुलाना चाहता हूँ यहाँ पर नीतू जी प्लीज आप आइए यार अपूर्वा ने तो ऑलरेडी मुझे फ्लैट कर दिया कि हाइट इतनी अच्छी है मैं हमेशा से सोचती थी कि ब्यूटी प्रेजेंस के लिए हाइट चाहिए होती है सो वन राउंड शी इज ऑलरेडी क्लियर्ड बाकी लोग जो भी बोले बट अपूर्वा यू गॉट अ क्रेजी हाइट एंड आई विश यू गुड लक यू विल एट लीस्ट क्लियर योर हाइट राउंड And I wanted to say to Tushar sir who are running such kind of event and give opportunity to the man commenting. आपको सवाल वापस तुषार भाई के बारे में क्या कहना चाहेंगे कैमरा लो दीजिए तुषार के बारे में जी तुषार के बारे में मैं क्या कहूँ मतलब हमेशा हर साल एक ऐसा सरप्राइज दे जाते हैं जो एक्चुअली सोचा नहीं था बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम यू नो
इमोशंस यू कैन जस्ट ड्रीम अबाउट इट. जब आप सोचते हैं, हर लड़की का एक सपना होता है बेसिकली कि मुझे सबसे मॉडल बनना है और ब्यूटी पैजेंट में जाना है. बट तुषार एक इतना अच्छा काम करते हैं कि वो सिर्फ एक नॉर्मल लड़की को भी यू नो एक ऐसा मॉडल बना के खड़ा कर देते हैं. मतलब आई एम नॉट ट्राइंग टू से गलत बात है, ऑफकोर्स ये अच्छी बात है. बेस्ट तो नहीं कह सकती, बट आई थिंक ही इज़ द बेस्टेस्ट. बिकॉज बहुत ज़रूरी होता है एक इंसान, एक स्पेशली लड़की के अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्ड करना. क्योंकि आप जो मैं हमेशा से हमारे इस इंटरव्यू में हमेशा से बोलती आई, अब तो शायद मैं फेमस हो गई इस चीज़ के लिए, कि मैं हमेशा बोलती हूँ तुषार को कि एक एसिड अटैक विक्टिम्स के लिए आप ऑर्गेनाइज करिए. और उन्होंने काफ़ी हद तक किया, तो आई थिंक ही इज़ गॉट माई ऑल रिस्पेक्ट. तुषार के लिए तो एक ही वर्ड है और उसके साथ साथ एक और चीज़ है. लेकिन नीतू जी एक बात बताइए, बेस्टेस्ट तो तुषार है ही, लेकिन अपनी शादी की खबर कब देंगे? शादी आप लोगों को मैं कुछ अच्छी नहीं लगती. मैं इनकी बात कर रहा हूँ, तुषार धालीवाल की. अच्छा तुषार, सब मैरिड वुमेन्स को सबको सपोर्ट करते हैं, खुद कब शादी कर रहे हैं? मैरिड वुमेन्स को सपोर्ट कर रहे हैं, इसके पीछे सबसे बड़ा हाथ एक्चुअली तुषार का ये, क्योंकि मिसेस इंडिया कैसे आता है, वंस अ वुमन इज मैरिड ऑफ कोर्स. तुषार की शादी जब होगी तो आप लोगों को पता लग ही जाएगा. आप लोगों से कहाँ छुपने वाला है कुछ, जितना छुपा लो. बट यू गाइस वो तो बन रहा है, अपन हो सकती है कि मैं ही बता दूँ तुषार की शादी और लेंथ वाला देखा जाए. थैंक यू वेरी गुड. एंड नाउ फ्रेंड्स, क्राउनिंग सेरेमनी पूरा आपका कैमरा आ रहा है. कम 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 दिस साइड. मैं मेरे खुद का मेहनत कर लेता. हां, दूसरा भवन आ गया. मोबाइल लेना है. हम लोग कैसे करेंगे? You'll have to make us proud. I'll try my best. फोटो लिया. थोड़ा सामने देखिए, एक मिनट एक मिनट, यहाँ देखिए सामने. चलिए थैंक यू. अच्छा दिख रहा है. Thank you so much.